एक भीम कीचड़ में खेल रहा होता है, तभी वहां पर अपना प्यारा भीम आ जाता है और वो उसके साथ चला जाता है और वह भीम सुअर के साथ उसे एक ही टोकरी में जाके गिर जाता है और भीम देखता है कि वह खुद भी पूरा कीचड़ में हो जाता है। तभी भीम को एक अचानक से साइड में नल दिखता है, तो भीम खुश होता है और उस भीम नल में पानी आ रहा होता है। दोस्तों, अगर आप भारत के से हो तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। आगे देखते हैं क्या होता है भीम के साथ। भीम नल में पानी चलाता है और सुअर को पूरी तरह से नहला देता है और तभी वहाँ पे भीम की माँ आ जाती है और माँ भीम और पिग को देखकर हंसती है भीम के ऊपर काफ़ी ज़ोर से। दोस्तों, आप भी आए हो टूर्नामेंट पे।